भीम फॉर्मेशन। 24 स्क्वाड्रन के सुखोई 30 की कमान संभाली है ग्रुप कैप्टन ध्रुव कुमार, वायुसेना मेडल में। देवियों सज्जनों, आप देख सकते हैं इस विशालकाय जहाज को मंच के ऊपर से विशिका का आकार बनाते हुए वो भगवान शिव का एक शक्तिशाली अस्त्र है। लगभग 123 टन वज्री भीम रूपी यह विशालकाय जहाज सुखोई 30 के साथ